अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने ईमान में रखें। ये जो हमने आपको उस दिन मुर्गा और मुर्गी दिखाया थे, माशाल्लाह से आप बड़े हो चुके हैं, तो चलिए अपने शॉट को जारी करते हैं। ये है कोशामू, पेपर वाइट कोशामू। ये 1 फीट के होते हैं। मुर्गा बांगों पे लग गया, वह बांगे देता है। अल्लाह हाफिज।